So all settled. You all know that the specific immunity of our body is specific immunity of body constituted of humoral immunity and the cellular immunity. Okay. So humoral immunity is antibody mediated immunity, and this antibody is formed by the B cell. So let us understand how the antibody are formed from the B cell. So we are discussing the humoral immunity which is associated with the antibody. So let's understand how the antibodies are formed. So antibodies are formed by the clonal selection. Antibodies are formed by the clonal selection. You have to remember the word clonal selection. So what happened in the clonal selection? So look at this, look at the picture. This is our B cell. B cell having the antigen receptor, and this antigen receptor combined with the antigen. These are the antigen. So what are happening in the clonal selection? And B cell have the antigen receptor, and these antigen receptor combines with the antigen. So when the B cell combined with the antigen, this B cell is stimulated, and due to the stimulation, this B cell proliferate and forms large number of the another B cell, and this is known as the clonal selection. Okay. After the formation of the large number of the clones of the B cell, these clones of the B cell are known as the plasma cell, and from the plasma cell antibodies are formed, and these antibodies are secreted into the circulation. Okay. So what is happening in the clonal selection? First of all, the B cell have the antigen receptor, and when this B cell combined with the antigen, this B cell is stimulated, and due to the stimulation, B cell proliferate and form the large number of the B cell, that is the clone of the B cell. This clone of the B cell is known as the plasma cell, and the plasma cell forms the antibody, and these antibodies are circulated in the blood or the in the circulation. So how these antibodies are formed? Some of the B cell are remained stored in the body as the memory cell for the future infection or the future attack by this antigen. So clones are formed, and these clones are known as the plasma cell. Plasma cell form the antibodies, and some of these clones are remained stored in the body as a memory cell. This whole process is known as the clonal selection. Ho gaya? Samajh mein aa gaya? क्या था क्लोनल सिलेक्शन? हमने कहा कि ह्यूमरल एंटीबॉडी, ह्यूमरल इम्यूनिटी क्या होता है? एंटीबॉडी मीडिएटेड. ठीक है, अब एंटीबॉडी मीडिएटेड होता है तो इट मींस कि एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हमें पता होना चाहिए कि एंटीबॉडी फॉर्म कैसे करता है. तो एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हमने कहा कि बी सेल से होता है. ठीक है, अब बी सेल से एंटीबॉडी का फॉर्मेशन कैसे होता है? तो उसके लिए हमने बताया कि बी सेल के ऊपर में क्या होता है? एंटीजन रिसेप्टर होता है. अब ये एंटीजन रिसेप्टर क्या करता है? जब भी कोई एंटीजन आता है उसके साथ में ये बाइंड कर जाता है. जब ये बाइंड करता है तो बी सेल क्या होता है? स्टिमुलेट हो जाता है और प्रोलिफरेट करता है. प्रोलिफरेट करता है, तुमको पता है कि जब भी सेल प्रोलिफरेट करते हैं तो लार्ज नंबर ऑफ द सेल उसी सेल का बनता है. ठीक है, तो लार्ज नंबर ऑफ द सेल बना इसी बी सेल का, और ये लार्ज नंबर ऑफ द सेल जो बन रहा है उसको हम लोग बोलते हैं क्लोन ऑफ द बी सेल. क्लोन ऑफ द बी सेल और द प्लाज्मा सेल. तो बी सेल से ही तुम्हारा जो बन गया ये प्लाज्मा सेल, और प्लाज्मा सेल फिर बाद में क्या बनाता है? तुम्हारा एंटीबॉडी, और ये एंटीबॉडी तुम्हारा सर्कुलेशन में आ जाता है. और कुछ क्लोन जो है वो तुम्हारा मेमोरी सेल के रूप में बॉडी में स्टोर हो जाता है. जैसे अगर मिजिल का इन्फेक्शन हुआ तो मिजिल का एंटीबॉडी बन गया हमारा, और कुछ मेमोरी सेल हमारे बॉडी में रहेंगे. और अगर दोबारा मिजिल वायरस का इन्फेक्शन हुआ तो क्या हुआ कि ये मेमोरी सेल तुरंत प्लाज्मा सेल बनाएंगे और तुरंत एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हो जाएगा. ये यहां से फिर से इसको स्टार्ट नहीं करना पड़ेगा कि बी सेल स्टिमुलेट हो रहा है, क्लोनल प्रोलिफरेशन हो रहा है, फिर क्लोन बन रहे हैं. इतना जो लंबा प्रोसीजर था उसको शॉर्टकट कर देगा ये मेमोरी सेल, क्योंकि मेमोरी सेल के पास मेमोरी है तो तुरंत में प्लाज्मा सेल बना देगा, प्लाज्मा सेल से डायरेक्ट एंटीबॉडी बना देगा. ठीक है, सो दिस होल प्रोसेस इज नाउन एज द क्लोनल
सेलेक्शन। सो तुम्हें ह्यूमरल इम्यूनिटी में क्या पता याद रखना है कि ह्यूमरल इम्यूनिटी इज एंटीबॉडी मीडिएटेड, ठीक है। एंटीबॉडी किससे बन रहा है तुम्हारा, बीसीएल से, और बीसीएल एंटीबॉडी कैसे बनाता है, क्लोनल सेलेक्शन से, और ये क्लोनल सेलेक्शन का तुम्हारा पाथवे है। क्लियर है, क्लियर है सबको, क्लियर है ना, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आता है कि क्लोनल जब भी कोई एंटीजन आता है तो बॉडी में एंटीबॉडी का फॉर्मेशन होता है और उस एंटीजन को हम डिस्ट्रॉय कर देते हैं, है ना। लेकिन क्वेश्चन ये भी होता है कि जो भी एंटीजन है वो हमारा मोस्टली किससे बना होता है, प्रोटीन से होते हैं, ठीक है, प्रोटीन्स। तो हमारे बॉडी में तो लॉट्स ऑफ द प्रोटीन्स है ना, तो एंटीबॉडी हमारे बॉडी के अगेंस्ट में क्यों नहीं बनता, ठीक है। प्रोटीन तो हमारे बॉडी में भी है, तो हमारा बी सेल हमारे बॉडी के अगेंस्ट में एंटीबॉडी क्यों नहीं बनाता, ठीक है। तो इसका आंसर है क्लोनल डिलीशन, ठीक है। क्लोनल डिलीशन की वजह से हमारे बॉडी में एंटीबॉडी हमारे बॉडी के अगेंस्ट में नहीं बनता, ठीक है। अब क्लोनल डिलीशन क्या होता है, व्हाट इज द क्लोनल डिलीशन, एक्चुअली क्या होता है, जब इंट्राउटराइन लाइफ में जब फीटस का ग्रोथ हो रहा होता है, ठीक है, जब हमारा डेवलपमेंट प्रोसेस हो रहा होता है, तब हमारा क्या होता है, बी सेल और टी सेल दोनों है, ठीक है। अब ये बी सेल और टी सेल क्या होता है, जो बी और टी सेल हमारे बॉडी के सेल के साथ में इंटरैक्ट करके एंटीबॉडी बनाते हैं, ठीक है, नेचर ने उसे ऐसा बना रखा है कि जो हमारे बॉडी के खुद के बॉडी के साथ इंटरैक्ट करेंगे उस बी और टी सेल को डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है, उसको अपने बॉडी के अंदर रहने ही नहीं देगा। अगर एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम लें ये बात कि जैसे घर में चार बच्चे हुए किसी पेरेंट्स के, ठीक है, किसी मदर और फादर को चार बच्चे हुए, ठीक है। अब चार बच्चों में क्या कह सोचा जाता है कि चारों बच्चे एक साथ मिलजुल के रहे, थोड़ा बहुत मारपीट कर लेते ठीक है, लेकिन किसी को जान से तो नहीं मार सकते ना, ठीक है। लेकिन कोई बच्चा इतना बड़ा आतंकवादी निकल गया कि भैया उसको तो वो मारना चाह रहा है, ठीक है, तो माँ बाप क्या करेंगे, उस बच्चे को उठा के बाहर फेंक देंगे, तुम तो इस घर से नहीं रह सकते, तुम बाहर जाओ, दैट इज द क्लोनल डिलीशन। तो जैसे ही डेवलपमेंट हो रहा होता है और उसमें से कोई बी और टी सेल ऐसा होता है जो अपने ही सेल के साथ में इंटैक्ट करके उसको डिस्ट्रॉय करना चाहता है और एंटीबॉडी बनाना चाहता है, तो उस बी और टी सेल को बॉडी ऑलरेडी डिस्ट्रॉय कर देता है। इसलिए जो हमारे बी और टी सेल जो हमारे बॉडी के अंदर में है वो अपने खुद के बॉडी के साथ में इंटैक्ट नहीं करते और खुद के बॉडी के लिए एंटीबॉडी नहीं बनाते। सो दिस इज द आंसर ऑफ द क्वेश्चन दैट व्हाई एंटीबॉडीज इज नॉट फॉर्म्ड अगेंस्ट आवर ओन बॉडी और द ऑर्गन और द टिश्यू और द सेल, सही है। सो एंटीबॉडी का फॉर्मेशन किससे हो रहा था, क्लोनल सेलेक्शन से, और एंटीबॉडी खुद के बॉडी के लिए क्यों नहीं बन रहा है, ड्यू टू द क्लोनल डिलीशन, सही है। अब ह्यूमरल इम्यूनिटी जो है वो वर्क करता है बाय द एंटीबॉडी। सो व्हाट आर द फंक्शन ऑफ एंटीबॉडी, और यू मे से दैट हाउ द एंटीबॉडी प्रोटेक्ट आवर बॉडी और हाउ द एंटीबॉडी प्रोवाइड द इम्यूनिटी। सो द आंसर ऑफ द क्वेश्चन इज दिस। सो फंक्शन ऑफ द एंटीबॉडी, फर्स्ट फंक्शन इज द फॉर्मेशन ऑफ और फॉर्मेशन ऑफ एग्लूटिनेशन और द एग्लूटिनेशन, ठीक है। सो व्हाट इज द एग्लूटिनेशन, एग्लूटिनेशन इज द फॉर्मेशन ऑफ क्लंप विद द एंटीजन। सो व्हाट हैपेंड व्हेन द एंटीजन कंबाइंस विद द एंटीबॉडी, देयर इज अ रिएक्शन टेक्स प्लेस एंड दिस रिएक्शन इज नोन एज द एग्लूटिनेशन, एंड दिस ड्यू टू द एग्लूटिनेशन क्लंप इज फॉर्म्ड एंड द एंटीजन इज डिस्ट्रॉयड, ओके। सो दिस इज नोन एज द एग्लूटिनेशन। एग्जाम्पल जैसा इसने दे रखा है हीम एग्लूटिनेशन का। एक्चुअली क्या होता है कि हम जो अपना ब्लड ग्रुपिंग करते हैं, ब्लड ग्रुपिंग में हमारा जानते हैं कि ए ब्लड ग्रुप होता है, ए होता है, बी होता है या ओ होता है। तो जो ए बी ओ वाला सिस्टम है इसमें क्या होता है कि अगर जो आरबीसी के ऊपर में जो एंटीजन है उसके अकॉर्डिंगली हम लोग उसको क्लासिफाई करते हैं। जैसे कि अगर आरबीसी के ऊपर में ए एंटीजन है तो हम उसको बोलेंगे ब्लड ग्रुप ए, ठीक है। तो क्या होता है कि अगर कोई ए ब्लड ग्रुप वाला है, ठीक है, उसके आरबीसी में ए एंटीजन है, अगर हम एंटीबॉडी बी उसमें डालते हैं, ठीक है, एंटीबॉडी बी उसमें डालते हैं, तो क्या होगा कि एंटीजन
सॉरी अगर एंटीजन ए है तो हमको तो एंटीबॉडी ए ही डालना होगा ना, क्योंकि स्पेसिफिक एंटीजन के लिए स्पेसिफिक एंटीबॉडी होती है। तो अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए है, उसका मतलब कि उसके आरबीसी में एंटीजन ए है, और हम बाहर से हम एंटी सीरम दैट इज द एंटीबॉडी ए उसमें मिला दे उसके ब्लड में, तो क्या होगा, तुम्हारा एंटीजन और एंटीबॉडी का क्लंपिंग हो जाएगा। दैट प्रोसेस इज नोन एज द ए ग्लूटिनेशन एंड एंटीबॉडी डिस्ट्रॉयड दैट एंटीजन। ठीक है, सो ऐसे तुम्हारा क्या करता है एंटीबॉडी क्या करता है, एग्लूटिनेशन करके एंटीजन को डिस्ट्रॉय करता है। इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं एग्लूटिनेशन। सेकेंड फंक्शन जो है इसका है ऑप्शनाइजेशन। पहले भी बता चुके हैं ऑप्शनाइजेशन में क्या होता है, एंटीबॉडी क्या करता है एंटीजन के चारों तरफ एक कवर कर देता है, जिससे क्या होता है इट हेल्प्स इन द फैगोसाइटोसिस बिकॉज इट मेक्स द एंटीजन स्टिकी एंड ड्यू टू द स्टिकीनेस फैगोसाइट इनजस्ट द एंटीजन। सो दिस इज सो एंटीबॉडी हेल्प्स आल्सो इन द ऑप्शनाइजेशन। थर्ड फंक्शन तुम्हारा है न्यूट्रलाइजेशन। ठीक है, थर्ड फंक्शन इज द न्यूट्रलाइजेशन। इसमें क्या होता है कि एंटीबॉडी, यहां पे एग्जांपल जैसे हमने दे रखा है इम्यूनोग्लोबिन जी इनएक्टिवेट्स द वायरसेस बाय बाइंडिंग टू देयर सरफेस एंड न्यूट्रलाइज टॉक्सिन बाय ब्लॉकिंग देयर एक्टिव साइट्स। सो एंटीबॉडी आइदर बाइंड द एंटीजन साइट एंड न्यूट्रलाइज देयर टॉक्सिन्स। इन दिस वे एंटीबॉडी प्रोटेक्ट द बॉडी फ्रॉम द इन्फेक्शन लाइक द वायरसेस और द बैक्टीरिया। फोर्थ फंक्शन इज द एंटीबॉडी डिपेंडेंट सेल मीडिएटेड साइटोटॉक्सिसिटी। दिस एंटीबॉडी डिपेंडेंट सेल मीडिएटेड साइटोटॉक्सिसिटी इज फॉर द लार्ज ऑर्गेनिज्म लाइक द वॉर्म्स। इसमें क्या होता है कि तुम्हारा जो टारगेट ऑर्गेनिज्म हुआ, जो भी तुमको अटैक किया है वायरस ये बैक्टीरिया सॉरी पैरासाइट, अगर लार्ज ऑर्गेनिज्म की बात बोले तो पैरासाइट, पैरासाइट में कौन सा पैरासाइट आ सकता है, हुकवार्म वगैरह होता है ना, हुकवार्म का इन्फेस्टेशन अगर हो जाता है तो क्या करेगा ये एंटीबॉडी उस हुकवार्म के चारों तरफ कोट बना देगा और उस कोट में दे बम्बार्डेड विद द केमिकल फ्रॉम द नॉन स्पेसिफिक इम्यून सेल। नॉन स्पेसिफिक इम्यून सेल में कौन कौन सेल आएंगे, नॉन स्पेसिफिक इम्यून सेल में हमने बताया था फर्स्ट लाइन ऑफ द डिफेंस सेकेंड लाइन ऑफ द डिफेंस। फर्स्ट लाइन में तो हमारा इनेट इम्यूनिटी था, नॉन स्पेसिफिक ने दो बताया था ना, फर्स्ट लाइन ऑफ द डिफेंस एंड द सेकेंड लाइन ऑफ द डिफेंस। फर्स्ट लाइन में तो हमारा स्किन वगैरह था, म्यूकस वगैरह था, ठीक है, सेकेंड लाइन में हमारा क्या था, डब्ल्यूबीसी, ठीक है, डब्ल्यूबीसी। तो अगर कोई लार्ज ऑर्गेनिज्म जैसे कि मान लो हुकवार्म का इन्फेस्टेशन हुआ है तो क्या करेगा ये एंटीबॉडी उस हुकवार्म के चारों तरफ कवर कर देगा और उसको वो उसके ऊपर केमिकल्स का बम्बार्डिंग करेगा। अब हुकवार्म है तो कौन सा डब्ल्यूबीसी आएगा बताओ, हुकवार्म है, हुकवार्म का इन्फेस्टेशन हुआ तो कौन सा एंटीबॉडी आएगा, मतलब डब्ल्यूबीसी सेल, इसनोफिल और द बेसोफिल। और तुम्हारा क्या क्या पता है कि इसनोफिल और बेसोफिल में जो केमिकल्स हैं वो उसके ऊपर में एक्ट करेंगे और उसके बाद उस ऑर्गेनिज्म को डिस्ट्रॉय कर देंगे। सो दिस इज द एंटीबॉडी डिपेंडेंट सेल मीडिएटेड साइटोटॉक्सिसिटी। उसके अलावा पांचवा फंक्शन जो है एंटीबॉडी का वो है तुम्हारा कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन। जो एंटीबॉडी है हमारा जैसे कि इम्यूनोग्लोबुलिन जी एंड एम, दीज इम्यूनोग्लोबुलिन जी एंड एम एक्टिवेट द कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एंड कॉजेज द इन्फ्लामेशन एंड लाइसिस ऑफ द पार्टिकुलर ऑर्गेनिज्म और पैरासाइट और द एंटीजन। सो दीज आर द फंक्शन ऑफ द एंटीबॉडी। क्या क्या फंक्शन हो गया, पहला था तुम्हारा क्या, फर्स्ट क्या था एग्लूटिनेशन, सेकेंड क्या था, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ कॉम्प्लीमेंट। किसी को किसी पॉइंट में कंफ्यूजन है, किसी को किसी पॉइंट में कंफ्यूजन है, कैसे वर्क कर रहा है, सही है ना, ठीक है। नाउ कम टू द टाइप्स ऑफ द इम्यून रिस्पॉन्स। ठीक है, जो एंटीजन और एंटीबॉडी का
रिएक्शन हुआ उसके वजह से जो इम्यून रिस्पॉन्स डेवलप किया उसको हम लोग टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं. फर्स्ट इज द प्राइमरी रिस्पॉन्स एंड सेकेंड इज द सेकेंडरी रिस्पॉन्स. ठीक है. सो सुन लो, टाइप्स ऑफ द इम्यून रिस्पॉन्स दो तरह के है. कौन कौन? प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स एंड द सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स. प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स क्या होगा? जब फर्स्ट टाइम कोई एंटीजन तुम्हारे बॉडी में अटैक किया और उसके बाद एंटीबॉडी का जो फॉर्मेशन होता है उसको हम लोग बोल रहे हैं प्राइमरी रिस्पॉन्स. प्राइमरी रिस्पॉन्स मतलब फर्स्ट टाइम एंटीजन हमारे बॉडी को अटैक किया और हमारा बॉडी उसके अगेंस्ट क्या रिस्पॉन्स दिया, दैट इज द प्राइमरी रिस्पॉन्स. अब इसमें दो तीन पॉइंट्स हैं जो तुम्हें याद रखना पड़ेगा. प्राइमरी रिस्पॉन्स में पहला चीज कि उस वक्त प्राइमरी रिस्पॉन्स में हमारा बॉडी फर्स्ट टाइम उस पार्टिकुलर एंटीजन से एक्सपोज हो रहा है, दैट इज द फर्स्ट एक्सपोजर इज द प्राइमरी रिस्पॉन्स. फर्स्ट एक्सपोजर टू द एंटीजन इज द प्राइमरी रिस्पॉन्स. अब इसमें दूसरा पॉइंट तुम्हें याद रखना है कि जैसे ही एंटीजन का एक्सपोजर हुआ है वैसे ही तुम्हारा एंटीबॉडी का फॉर्मेशन स्टार्ट नहीं होता है प्राइमरी एक्सपोजर में. इट टेक्स सम टाइम. सो फॉर्मेशन ऑफ एंटीबॉडी इज स्लो. ठीक है. फॉर्मेशन ऑफ एंटीबॉडी इज स्लो एंड इट टेक्स सम टाइम. ठीक है. ये सेकेंड पॉइंट हुआ. थर्ड पॉइंट तुम्हें याद रखना है कि द फर्स्ट एंटीबॉडी विच इज फॉर्म बाय द प्राइमरी एक्सपोजर इज द इम्यूनोग्लोबिन एम. ठीक है. अब तीन पॉइंट याद रखा. प्राइमरी रिस्पॉन्स में तुम्हारा फर्स्ट टाइम एंटीजन से हमारा बॉडी एक्सपोज हो रहा है. ठीक है. दूसरा चीज कि एंटीबॉडी फॉर्मेशन में थोड़ा टाइम लगता है. ठीक है. और ये एंटीबॉडी फॉर्मेशन स्लो होगा. तीसरा पॉइंट तुमने याद रखा कि जो फर्स्ट एंटीबॉडी वो बनेगा इम्यूनोग्लोबिन एम. ठीक है. और चौथा पॉइंट तुमको याद रखना है कि ये जो एंटीबॉडी बना वो स्लो बना था और धीरे धीरे वो क्या होगा विद द पैसेज ऑफ टाइम वो डिक्लाइन करके बेस लेवल पे आ जाएगा. ठीक है. थोड़ा टाइम लगाया, धीरे धीरे करके बना, फिर वो धीरे धीरे करके डिक्लाइन करके वो बेस लेवल पे आ जाएगा. ये चार पॉइंट तुमको प्राइमरी रिस्पॉन्स पे याद रखना है. ठीक है. तो अब सेकेंडरी रिस्पॉन्स में क्या होता है कि मान लिया कि ये एंटीजन फर्स्ट टाइम आया. ठीक है. अब सेम एंटीजन दूसरी बार अटैक किया. जैसे हम बोल रहे हैं मिजल्स का एग्जाम्पल दे, तो फर्स्ट टाइम एंटीजन आया. ठीक है. थोड़ा टाइम लगाया, थोड़ा सा हमारा एंटीबॉडी बना, दैट इज द इम्यूनोग्लोबिन एम. थोड़ा दिन रहा, उसके बाद वो बेस लेवल पे आ गया. लेकिन सेकेंड टाइम फिर से अगर हमारा मिजल वैक्सीन अटैक मुझे किया तो क्या होगा कि जो एंटीबॉडी का जो फॉर्मेशन होगा वो बहुत फास्ट होगा. क्यों फास्ट होगा? क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास मेमोरी सेल है और जो लंबा प्रोसीजर चल रहा था कि बी सेल एक्टिवेट होगा, फिर प्रोलिफरेट करेगा, फिर क्लोन्स बनेंगे, फिर प्लाज्मा बनेगा, फिर एंटीबॉडी बनेगा, यहाँ पे वो शॉर्टकट हो गया. क्योंकि मेमोरी सेल है तो मेमोरी सेल से तुरंत हमारा प्लाज्मा सेल बनेगा, प्लाज्मा सेल से हमारा एंटीबॉडी फॉर्मेशन हो जाएगा. ठीक है. तो ये जो सेकेंडरी रिस्पॉन्स होगा वो काफी फास्ट होगा. ठीक है. सेकेंडरी रिस्पॉन्स जो है हमारा काफी फास्ट होगा और एंटीबॉडी का फॉर्मेशन भी तुरंत में पिक पे जाएगा. यहाँ पे हमने कहा था ना स्लो होगा, यहाँ पे फास्ट एंड वेरी रैपिड एंटीबॉडी का फॉर्मेशन होगा. और यहाँ पे जो एंटीबॉडी का फॉर्मेशन होगा वो होगा इम्यूनोग्लोबिन जी का. ठीक है. फर्स्ट में हमारा बना था प्राइमरी रिस्पॉन्स में इम्यूनोग्लोबिन एम और सेकेंड में बनेगा हमारा इम्यूनोग्लोबिन जी. और यहाँ पे जो एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हो रहा है वो काफी फास्ट एंड काफी क्विक हो रहा है. ठीक है. सो ये है तुम्हारा सेकेंडरी रिस्पॉन्स. तो अब हम इसको चार्ट में अगर देखें तो ये है हमारा चार्ट. अगर ये फर्स्ट टाइम हमारा एंटीजन आया ए. ठीक है. तो जिस दिन एंटीजन आया उसको हम लोग डे वन मान लेते हैं. ठीक है. तो डे वन में हमारा एंटीजन का एक्सपोजर हुआ ए का. अब एंटीबॉडी इसके इस एंटीजन के अगेंस्ट में एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हमारा बॉडी स्टार्ट कर रहा है अप्रोक्स टू डे सिक्स. हमने कहा था थोड़ा टाइम लगाता है. सो ये डे सिक्स में स्टार्ट किया और धीरे धीरे करके वो इंक्रीज किया एंटीबॉडी का फॉर्मेशन अगेंस्ट द एंटीजन ए. उसके बाद काफी ज्यादा नहीं बढ़ा है. देखो 100, ये 100.01 है ना, तो मतलब 100 होगा. तो 100 से थोड़ा सा ऊपर, थोड़ा लिटिल अमाउंट ऑफ द एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हुआ है. उसके बाद वो विद टाइम ये तुम्हारा बेस लेवल तक पहुंच गया. ठीक है. लेकिन
बेस लेवल तक पहुंचा। अब अगर सेकेंड टाइम यही एंटीजन ए दोबारा आया है तो अब देखो एंटीबॉडी का फॉर्मेशन कितना फास्ट और कितना रैपिड और कितना ज्यादा हुआ है। एंटीबॉडी अब यहाँ पे टाइम लग रहा है, बिल्कुल नहीं टाइम है, 28 डेज पे आया, 29 डेज पे तुम्हारा पिक पे ये पहुंच चुका है ना। सो द फॉर्मेशन ऑफ एंटीबॉडी इज वेरी फास्ट एंड क्विक एंड द अमाउंट इज वेरी हाई। कहां पे पहुंच चुका है, 10^3 से 4 से थोड़ा सा ही नीचे है, ठीक है। सो वेरी हाई, और जो इसके बाद इसके डाउन भी हुआ है तो ये बेस लेवल तक नहीं पहुंचा है। सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द प्राइमरी रिस्पॉन्स एंड द सेकेंडरी रिस्पॉन्स। क्या क्या डिफरेंस हुआ? प्राइमरी रिस्पॉन्स में हमारा फर्स्ट टाइम एंटीजन का एक्सपोजर होता है, ठीक है। सेकेंडरी में सेकेंड टाइम सेम एंटीजन, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या हुआ, प्राइमरी रिस्पॉन्स में टाइम लगता है, एंटीबॉडी का फॉर्मेशन में थोड़ा सा टाइम लगता है, जबकि सेकेंडरी रिस्पॉन्स में एंटीबॉडी के फॉर्मेशन में टाइम नहीं लगता है। क्यों नहीं लगता है? क्योंकि हमारे पास मेमोरी सेल होते हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट तुम्हें याद रखना है कि प्राइमरी रिस्पॉन्स में जो तुम्हारा एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हुआ वो इम्यूनोग्लोबिन एम हुआ। सेकेंड पॉइंट तुम्हें याद रखना एम हुआ, जबकि सेकेंडरी रिस्पॉन्स में कौन सा एंटीबॉडी बना? जी, ठीक है। फोर्थ पॉइंट क्या याद रखना है कि जो ये क्या कहते हैं एंटीबॉडी फॉर्मेशन जो प्राइमरी रिस्पॉन्स में हुआ था वो स्लो हुआ था एंड लिटिल अमाउंट हुआ था, कम अमाउंट में हुआ था, जबकि सेकेंडरी रिस्पॉन्स में जो एंटीबॉडी फॉर्मेशन हुआ था काफी फास्ट क्विक एंड लार्ज अमाउंट में बना था, है ना। तो दीज आर द डिफरेंस। तो भाई तुमसे क्वेश्चन अब जितना मैंने फर्स्ट क्लास में पढ़ाया था ना, जो कि हमने बोला था कि बेसिक है जो हम रिवाइज कर रहे थे, ठीक है, उसमें से तुमको हमने बोला था कि एमसीक्यूज के बेसिस पे पढ़ना और एक क्वेश्चन जो है फैगोसाइटोसिस वो शॉर्ट नोट्स के हिसाब से पढ़ना, ठीक है। अब जो तुम्हारा ये इम्यूनिटी जो हम पढ़ा रहे हैं, ह्यूमरल इम्यूनिटी एंड द सेलुलर इम्यूनिटी, इसमें या तो लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे या तो डिफरेंस बिटवीन आएगा, इसके अलावा इसके अंदर से बहुत सारे क्वेश्चन है, जैसे कि तुम्हारा ये प्राइमरी रिस्पॉन्स क्या होता है, सेकेंडरी रिस्पॉन्स क्या होता है, ठीक है। ये तुम्हारा वाइवा के लिए भी है, शॉर्ट नोट्स के लिए भी है, डिफरेंस बिटवीन के लिए भी है। इसलिए हमने कहा कि आज का जो लेक्चर है ये तुम लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से पढ़ोगे एवरीथिंग, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन से तुम्हारा शॉर्ट नोट्स बनते हैं, ठीक है, और वाइवा क्वेश्चन बनते हैं, डिफरेंस बिटवीन बनते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से पढ़ोगे तो कंफ्यूजन नहीं है ना प्राइमरी रिस्पॉन्स में और सेकेंडरी रिस्पॉन्स में, हो गया, ठीक है। और प्राइमरी रिस्पॉन्स और सेकेंडरी रिस्पॉन्स में अगर शॉर्ट नोट्स आया या डिफरेंस बिटवीन आया, ये ग्राफ होना मस्ट है, ठीक है, एक ग्राफ होना मस्ट है, ठीक है, जरूर बनाओगे। नाउ कम टू द, हमने ह्यूमरल इम्यूनिटी कंप्लीट कर लिया, कम टू द सेलुलर इम्यूनिटी। सेलुलर इम्यूनिटी इज प्रोड्यूस्ड बाय द टी सेल, ओके। अब इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है कि सेलुलर इम्यूनिटी इज मीडिएटेड बाय द टी सेल एंड दिस हमने पहले ही बताया था कि ह्यूमरल इम्यूनिटी एक्ट्स अगेंस्ट द एक्स्ट्रा सेलुलर एंटीजन, है ना, जो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में एंटीजन है उसके अगेंस्ट में ह्यूमरल इम्यूनिटी एक्ट करता है, व्हाइल द सेलुलर इम्यूनिटी एक्ट्स अगेंस्ट द इंट्रा सेलुलर एंटीजन, जो सेल के अंदर में एंटीजन मिलेंगे उसके अगेंस्ट में तुम्हारा सेलुलर इम्यूनिटी एक्ट करेगा, ठीक है। दूसरा डिफरेंस इसमें यह है कि जो ह्यूमरल इम्यूनिटी है वो क्या होता है, तुम्हारा फिटस को ट्रांसफर होता है, जबकि सेलुलर इम्यूनिटी फिटस को ट्रांसफर नहीं होता। फिटस को ट्रांसफर क्यों हो रहा है? क्योंकि हम इम्यूनोग्लोबिन की बात करते हैं ना वहां पे एंटीबॉडी की, तो मदर से फिटस में एंटीबॉडी का ट्रांसफॉर्मेशन होता है बाय द प्लासेंटा एंड बाय द मिल्क, ठीक है। इसलिए ह्यूमरल इम्यूनिटी इज ट्रांसफर टू द फिटस व्हाइल द सेलुलर इम्यूनिटी इज नॉट ट्रांसफर टू द फिटस, ठीक है। अब ह्यूमरल इम्यूनिटी जो भी वर्क कर रहा था, जो भी इम्यूनिटी प्रोवाइड कर रहा था, वो किसके थ्रू करवा रहा था? बाय द एंटीबॉडी। हियर द सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी प्रोवाइड द इम्यूनिटी बाय द साइटोकाइंस। तो यहां पे जो मीडिएटर होगा, जो भी मीडिएटर है वो है साइटोकाइंस। तो व्हाट आर द साइटोकाइन? साइटोकाइंस आर द केमिकल मैसेंजर्स, ठीक है, केमिकल मैसेंजर ऑफ द इम्यून सिस्टम। तो क्या क्या डिफरेंस हो गया तुम्हारा ह्यूमरल इम्यूनिटी और सेलुलर इम्यूनिटी में? फर्स्ट, ह्यूमरल इम्यूनिटी इज एक्ट्स अगेंस्ट द एक्स्ट्रासेलुलर एंटीजन, यहां पे इंट्रासेलुलर एंटीजन, ठीक है।
ओ ट्रांसफर्ड होता है फीटस में, ये ट्रांसफर्ड होता है फीटस में नहीं। ओ एंटीबॉडी के वाया एक्ट करता है, ये एक्ट करेगा साइटोकाइंस के वाया। ठीक है, ये तीन डिफरेंस। अब ये साइटोकाइंस जो है, अभी तक 100 साइटोकाइंस आइडेंटिफाई किए गए हैं, उसमें से जो इंपॉर्टेंट साइटोकाइंस हैं वो है इंटरल्यूकिन, इंटरफेरॉन एंड द कीमोकाइंस। व्हाट इज द फंक्शन ऑफ द इंटरल्यूकिन? इंटरल्यूकिन कम्युनिकेट बिटवीन द डब्ल्यूबीसी। ठीक है, कम्युनिकेशन का काम करता है बिटवीन द डब्ल्यूबीसी। इंटरफेरॉन प्रोटेक्ट अगेंस्ट द वायरल इन्फेक्शन एंड कीमोकाइंस अट्रैक्ट द डब्ल्यूबीसी टू इन्फेक्टेड एरियाज। तो इतनी चीजें हैं जो से तुम लिख लो। हो गया कंप्लीट? अब लिखना मत, पहले सुन लो। ठीक है, हमने कहा सेलुलर इम्यूनिटी इज टी सेल मेडिएटेड। ठीक है, अब टी सेल मेडिएटेड है तो टी सेल में भी रिसेप्टर होते हैं जैसे कि बी सेल में होते हैं। ठीक है, सो टी सेल हैज आल्सो ए स्पेसिफिक रिसेप्टर, दैट इज द टी सेल रिसेप्टर। अब इसमें क्या है कि ये जो टी सेल रिसेप्टर हैं, वहां पे क्या हो रहा था बी सेल में, जो रिसेप्टर है वो डायरेक्ट एंटीजन के साइट में जाते थे और बाइंड कर लेते थे ना। यहाँ पे जो रिसेप्टर है टी सेल रिसेप्टर, वो डायरेक्ट एंटीजन के साइट में बाइंड नहीं कर सकते, वो तभी बाइंड करेंगे जब एंटीजन एमएचसी प्रोटीन के साथ कंबाइन किया हुआ रहेगा। ठीक है, एमएचसी प्रोटीन इज द मेजर हिस्टो कंपैटिबिलिटी प्रोटीन। तो टी सेल का जो रिसेप्टर है वो एंटीजन के साथ में बाइंड करेगा, लेकिन तभी बाइंड करेगा जब ये एंटीजन एमएचसी प्रोटीन के साथ बाइंडेड हो। ठीक है, तभी वर्क करेगा, वरना नहीं बाइंड करेगा। ठीक है, अब एमएचसी प्रोटीन जो है वो दो क्लास में है। ठीक है, एमएचसी क्लास वन एंड एमएचसी क्लास टू। ठीक है, एमएचसी क्लास वन प्रोटीन सभी सेल में मिल जाते हैं, जितने भी सेल हैं उसमें तुमको एमएससी क्लास वन प्रोटीन मिल जाएंगे। लेकिन एमएससी क्लास टू प्रोटीन जो है वो कुछ खास खास सेल में ही मिलते हैं, जैसे कि फाइगोसाइट्स। फाइगोसाइट्स में हमारा न्यूट्रोफिल आ गया और मोनोसाइट। ठीक है, मोनोसाइट आ गए, उसके बाद बी लिम्फोसाइट आ गया, डेंड्रेटिक सेल आ गए, दैट इज द एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स। ठीक है, तो तुम्हें याद रखना है कि टी सेल रिसेप्टर एंटीजन को तभी बाइंड करेगा जब वो एंटीजन एमएचसी प्रोटीन से कंबाइंड हो। ठीक है, अब ये एमएचसी प्रोटीन दो तरह के हैं, क्लास वन एंड क्लास टू। क्लास वन फाउंड इन ऑल सेल, क्लास टू फाउंड इन फैगोसाइट्स, बी सेल, बी लिम्फोसाइट्स एंड द डेंड्रेटिक सेल। क्लियर है, ये लिख लो। हो गया, अब लिखो। जो मेन मेन पॉइंट है बस उतना लिखना, हटा दे। हटा दे, कंप्लीट कंप्लीट। हाँ ना, कुछ तो बोलो। अब हमने क्या कहा कि जो टी सेल का रिसेप्टर है वो एंटीजन के साथ में तभी बाइंड करेगा जब वो एमएचसी प्रोटीन के साथ में अटैच्ड हो। अब डायग्रामेटिकली समझ लो थोड़ा। ठीक है, अगर ये हमारा टी सेल है, टी सेल में ये हमारा रिसेप्टर है, दैट इज द टी सेल रिसेप्टर। ठीक है, अब हमने क्या कहा कि जो सेलुलर इम्यूनिटी है वो इंटर सेलुलर एंटीजन पे ही एक्ट करता है ना, तो ये जो एंटीजन है वो सेल के अंदर है। ठीक है, जो रेड वन, दिस रेड वन आर एंटीजन, और दिस एंटीजन आर प्रेजेंट इनसाइड द सेल, दैट सेल इज नोन एज द एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल। ठीक है, समझ में आ रहा है? डायग्रामेटिकली हम समझा रहे हैं कि जो सेलुलर इम्यूनिटी होता है वो इंटर सेलुलर
एंटीजन पे ही एक्ट करता है, इसलिए यहाँ पे जो एंटीजन है वो सेल के अंदर है और इस सेल को हम बोल रहे हैं एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल। क्यों कह रहे हैं एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल? क्योंकि इसके अंदर में एंटीजन है। ठीक है, अब दूसरा पॉइंट हमने कहा था कि जो टी सेल है, टी सेल का जो रिसेप्टर है वो इस एंटीजन के साथ में तभी बाइंड करेगा जब ये एमएचसी मॉलिक्यूल के साथ में, ये एंटीजन एमएचसी मॉलिक्यूल के साथ में अटैच्ड हो। तो यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ये है तुम्हारा एमएचसी मॉलिक्यूल का। अब ये जो एंटीजन जो सेल के अंदर में था, ये एंटीजन बाहर आके इस एमएचसी मॉलिक्यूल के साथ में अटैच होता है और उसके बाद ये एंटीजन कंबाइन करता है टी सेल रिसेप्टर के साथ। तो जो हमने कहा था वो सही है ना, डायग्रामली समझ में आ गया। और ये बात, दूसरी एक चीज और हमने कही थी कि जो एमएचसी वन क्लास वन जो है वो सभी सेल में होते हैं, ठीक है, जबकि एमएचसी क्लास टू जो है वो किसमें होते हैं? फैगोसाइट्स में, फैगोसाइट्स दैट इज द मैक्रोफाज। मैक्रोफाज जब हमने कहा था ना कि जो न्यूट्रोफिल और मोनोसाइट है जब सेल के अंदर में चले जाएंगे उसको हम लोग मैक्रोफाज कहते हैं। तो ये है तुम्हारा मैक्रोफाज जो सेल के अंदर में आ गए हैं, ठीक है, और अब ये एंटीजन को प्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये जो मैक्रोफाज है जो एंटीजन को प्रेजेंट करने के लिए क्लास टू एमएचसी मॉलिक्यूल को यूज कर रहे हैं, ठीक है, और जब ये क्लास टू मॉलिक्यूल के साथ को यूज करके उसके बाद ये टी सेल के साथ में बाइंड कर रहे हैं। तो ये डायग्राम बना लो ताकि तुम डायग्रामेटिकली इस चीज को समझ जाओगे। कलर यूज कर लेना, ठीक है, समझ में आएगा। एमएससी मॉलिक्यूल्स के लिए, टी सेल रिसेप्टर के लिए और एंटीजन के लिए कंप्लीट। अब टी सेल जो है, हमने एज ओवरऑल टी सेल बताया था ना, टी सेल के भी टाइप होते हैं, ठीक है, कौन कौन से होते हैं? हेल्पर सेल होता है, साइटोटॉक्सिक सेल होता है और सप्रेसर सेल होता है। सो देयर इज थ्री टाइप्स ऑफ द टी सेल, दैट इज द फर्स्ट वन इज द हेल्पर सेल। तो हेल्पर सेल के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। दिस हेल्पर सेल हैज ए सेंट्रल रोल इन द सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। दिस टी हेल्पर सेल हैज ए सेंट्रल रोल इन इम्यून रिस्पॉन्स। इसके फंक्शंस क्या क्या हैं, कैसे वर्क करता है? सो टी हेल्पर सेल रिकॉग्नाइज द एंटीजन ऑन द सर्फेस ऑफ एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल, दैट इज द मैक्रोफाज, एंड दे एक्टिवेट द माइक्रोफाज। दे ऑल्सो इंड्यूसेज द फॉर्मेशन ऑफ साइटोटॉक्सिक टी सेल एंड स्टिमुलेट द बी सेल टू प्रोड्यूस द एंटीबॉडीज। लिख लो इसको, इसे बस याद रखना है, ठीक है। सो टी हेल्पर सेल्स, इट इज द सेंट्रल रोल, इट हैज अ सेंट्रल रोल इन इम्यून रिस्पॉन्स। इट रिकॉग्नाइजेज द एंटीजन ऑन द सर्फेस ऑफ एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल। आफ्टर रिकॉग्नाइजेशन इट एक्टिवेट द मैक्रोफाज, इंड्यूसेज द फॉर्मेशन ऑफ साइटोटॉक्सिक टी सेल, स्टिमुलेट द बी सेल टू प्रोड्यूस द एंटीबॉडी। अब ये जो हेल्पर टी सेल है वो वर्क कैसे करता है, ठीक है, पहले सुन लो, फिर इस डायग्राम को बना लेना, नहीं बना सकते हो तो क्लिक कर लो, फिर बाद में बनाते रहना अपना कॉपी में, ठीक है। तो पहले ये हमारा मैक्रोफाज है, ठीक है, मैक्रोफाज है। अब जो भी बैक्टीरिया आया उसको इंजेस्ट किया, अपने अंदर लिया, ठीक है, एंटीजन अब इसके अंदर आ चुका है, ठीक है, एंटीजन इसके अंदर आया है। और अब ये मैक्रोफाज है तो इसमें कौन सा क्लास ऑफ एमएचसी होगा? क्लास टू। तो क्लास टू एमएचसी ये यहाँ पे है और एंटीजन इस क्लास टू एमएचसी के साथ में बाइंड कर चुका है, ठीक है। अब ये हमारा टी हेल्पर सेल है, टी हेल्पर सेल में हमारा टी सेल रिसेप्टर है। अब ये टी सेल रिसेप्टर चूंकि ये एंटीजन बाइंड कर चुका है एमएचसी प्रोटीन से, इसलिए ये टी सेल रिसेप्टर इस एंटीजन के साथ में बाइंड करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक ऑब्जेक्टिव है जो तुम्हें याद रखना है, जो ये टी सेल एंटीजन के साथ में बाइंड कर रहा है, ठीक है, तो इस बाइंडिंग में जो एक CD4 आते हैं, मतलब सीडी सेल होते हैं, उस सीडी सेल में कौन सा सीडी सेल एमएचसी टू मॉलिक्यूल बाइंड करता है, तो आता है वो है CD4। ये ऑब्जेक्टिव आता है कि अगर एमएचसी क्लास टू मॉलिक्यूल है तो कौन सा सीडी सेल टी सेल और
एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल को बाइंड करने में हेल्प करेगा, दैट इज द CD4। तो याद कैसे रखोगे, ये 2 है ना, क्लास 2, तो उसका डबल कर दो, तो उसका डबल वाला जो होगा दैट इज द CD4 हेल्प इन द बाइंडिंग ऑफ द दिस एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल विद द टी सेल। तो ये ऑब्जेक्टिव आता है, ठीक है। क्लास 2 मॉलिक्यूल अगर रिप्रेजेंट कर रहा है एंटीजन को, तो कौन सा सीडी सेल होगा, तो CD4 होगा, ठीक है, ये ऑब्जेक्टिव यहां पे। अब जब टी सेल इस एंटीजन के साथ में बाइंड कर लेगा, तब क्या होगा, इस टी सेल का एक्टिवेशन होगा ना एज यूजुअल, जैसे कि जब भी एंटीजन के साथ में बी सेल एक्टिव बाइंड किया था तो एक्टिवेट हुआ था ना, वैसे ही तुम्हारा जब टी सेल इस एंटीजन के साथ में बाइंड कर लेगा तो ये टी सेल एक्टिवेट होगा, ठीक है। टी सेल एक्टिवेट क्यों होगा, क्योंकि जब ये बाइंड करेगा इसके साथ में, तो जो ये एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल है वो सिक्रीट करेगा इंटरल्यूकिन 1, ठीक है। इंटरल्यूकिन इसमें हर एक पॉइंट्स ऑब्जेक्टिव है, याद रखना, ठीक है, मैं बता रही हूं, ठीक है। जब टी हेल्पर सेल एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल के साथ में बाइंड किया, तब जो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल है वो सिक्रीट किया इंटरल्यूकिन 1, एंड दिस इंटरल्यूकिन 1 एक्टिवेट द टी हेल्पर सेल। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तुमसे, ठीक है, कि कौन सा इंटरल्यूकिन सिक्रीट हो रहा है, 1 या 2, ठीक है। तो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल सिक्रीट द इंटरल्यूकिन 1, एंड दिस इंटरल्यूकिन 1 एक्टिवेट द टी हेल्पर सेल। अब जब ये टी हेल्पर सेल एक्टिवेट हो गया, तब ये क्या करता है, टी हेल्पर सेल सिक्रीट द इंटरल्यूकिन 2, ठीक है, ये सिक्रीट कर रहा है इंटरल्यूकिन 2, इसलिए ऑब्जेक्टिव यहां पूछा जा रहा है, क्योंकि जो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल है वो सिक्रीट कर रहा है इंटरल्यूकिन 1, और ये इंटरल्यूकिन 1 एक्टिवेट कर रहा है टी हेल्पर सेल को, और टी हेल्पर सेल जब एक्टिवेट हो रहा है तो सिक्रीट कर रहा है इंटरल्यूकिन 2, और ये इंटरल्यूकिन 2 तीन चीजें कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। पहला, एक अगेन टी सेल को स्टिमुलेट कर रहा है, यहाँ पे प्लस साइन है, अगेन ये टी हेल्पर सेल को स्टिमुलेट कर रहा है। दूसरा चीज ये कर रहा है, बी सेल को एक्टिवेट कर रहा है फॉर द फॉर्मेशन ऑफ एंटीबॉडी, एंड साइटोटॉक्सिक टी सेल को एक्टिवेट कर रहा है टू अटैक द इन्फेक्टेड सेल, दैट इज द टी साइटोटॉक्सिक टी सेल को एक्टिवेट कर रहा है टू प्रोड्यूस द सेलुलर इम्यूनिटी, ठीक है। तो ये है, दैट्स वाई हियर द हेल्पर सेल इज कॉल्ड द हेल्पर सेल, हेल्पर टी सेल प्ले द सेंट्रल रोल इन द इम्यूनिटी, ठीक है। तो क्या हुआ, पहले बैक्टीरिया आया, उसको फैगोसाइटोसिस हुआ बाय द मैक्रोफाज उसको एंटीजन को प्रेजेंट किया टू द टी हेल्पर सेल विद द हेल्प ऑफ MSC क्लास 2 मॉलिक्यूल। दिस MSC क्लास 2 मॉलिक्यूल गेट्स अटैच्ड विद द टी सेल रिसेप्टर व्हेन दिस टी सेल रिसेप्टर व्हेन दिस एंटीजन अटैच्ड विद द टी सेल रिसेप्टर द एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल सिक्रीट्स द इंटरल्यूकिन 1, एंड दिस इंटरल्यूकिन 1 एक्टिवेट द टी हेल्पर सेल। आफ्टर द एक्टिवेशन ऑफ टी हेल्पर सेल सिक्रीट्स द इंटरल्यूकिन 2, एंड दिस इंटरल्यूकिन 2 एक्टिवेट द बी सेल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ एंटीबॉडी, एंड इट ऑल्सो एक्टिवेट द साइटोटॉक्सिक टी सेल टू प्रोड्यूस द सेलुलर इम्यूनिटी। बिसाइड दिस इंटरल्यूकिन 2 एक्टिवेट द टी हेल्पर सेल इटसेल्फ। इतना चीजें हैं, ठीक है, और इतना चीजें तुम्हें याद रखना है, और इन सब पॉइंट्स में से ऑब्जेक्टिव्स है, ठीक है, क्लियर हो गया, बना लिया डायग्राम, ठीक। अब सेकेंड सेल आ जाओ, सेकेंड सेल इज द साइटोटॉक्सिक टी सेल, ठीक है। साइटोटॉक्सिक टी सेल क्या करता है, सीधे वो टारगेट सेल को डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है। अगर वो साइटोटॉक्सिक टी सेल एक्टिवेट हुआ है तो सीधे जो तुम्हारा टारगेट सेल है दैट इज द एंटीजन, उसको वो जिस सेल में एंटीजन है उसको वो डिस्ट्रॉय कर देगा। सो साइटोटॉक्सिक टी सेल डिस्ट्रॉय द टारगेट सेल, ठीक है, कैसे, इट रिकॉग्नाइजेस द एंटीजन ऑन द सेल सरफेस ऑफ ऑल सेल, ठीक है, किल्स द होस्ट सेल दैट आर इन्फेक्टेड विद द वायरसेस और बैक्टीरिया, रिकॉग्नाइज्ड एंड किल्स द कैंसर सेल, रिकॉग्नाइज एंड डिस्ट्रॉय द ट्रांसप्लांटेड सेल। तो ये साइटोटॉक्सिक टी सेल तुम्हारा बैक्टीरिया वायरस को भी मार रहा है, कैंसर सेल को भी मार रहा है। इसके अलावा तुम्हारा, अगर हम ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन सुने हो तो सुने होगे ना,
ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में जो ऑर्गन का ट्रांसप्लांट होता है और वो फॉरेन बॉडी की तरह एक्ट करता है तो उसको भी वो डिस्ट्रॉय कर देता है. सो ट्रांसप्लांटेशन में जो डिस्ट्रॉय होगा अगर ऑर्गन तो किस टी सेल से होगा? साइटोटॉक्सिक टी सेल से होगा. ठीक है, अब ये साइटोटॉक्सिक टी सेल डिस्ट्रॉय कैसे करता है? क्योंकि इस साइटोटॉक्सिक टी सेल के अंदर में होता है एक केमिकल दैट इज नोन एज द परफोरिन, और ये परफोरिन रिलीज करता है और क्या करेगा, उस टारगेट सेल के अंदर में पोर बना देगा और उस पोर बनाने के बाद उस टारगेट सेल को डिस्ट्रॉय कर देगा. तो ये चीजें लिख लो, आगे डायग्रामेटिकली तुमको समझ में आ जाएगा कि कैसे वर्क करता है साइटोटॉक्सिक टी सेल. बस साइटोटॉक्सिक टी सेल में तुमको दो पॉइंट याद रखना है कि डिस्ट्रॉय द टारगेट सेल, जो भी टारगेट आएगा उसके पास उसको वो डिस्ट्रॉय कर देगा. ठीक है, अब वो टारगेट कुछ भी हो सकता है, बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस हो सकता है, कैंसर सेल हो सकता है या फिर ट्रांसप्लांटेड ऑर्गेन हो सकता है. ठीक है, डिस्ट्रॉय करने के लिए कौन सा केमिकल यूज करता है जो इसके अंदर प्रेजेंट है? दैट इज द परफोरिन. ठीक है, हो गया. अब ये है साइटोटॉक्सिक टी सेल. ठीक है, अब साइटोटॉक्सिक टी सेल और ये है हमारा एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल, क्योंकि इसके अंदर में एंटीजन है. ठीक है, अब ये कोई भी सेल हो सकता है, तो इसके इसमें कौन सा एमएससी क्लास होगा? क्लास वन. ठीक है, क्लास वन. ठीक है, अब ये एंटीजन क्लास वन एमएससी प्रोटीन के साथ में बाइंड किया और ये साइटोटॉक्सिक टी सेल है. साइटोटॉक्सिक टी सेल के अंदर में हमने बोला ना एक केमिकल होता है दैट इज द परफोरिन, तो साइटोटॉक्सिक टी सेल में ये केमिकल है परफोरिन. अब यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या बन रहा है, वहां पे जब क्लास वन एमएससी प्रोटीन था तो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल और टी सेल को बाइंड करने के लिए कौन सा सीडी सेल आ रहा था? सीडी फोर. यहाँ पे टी सेल में आएगा तुम्हारा एट. ठीक है, सीडी एट आएगा. तो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल और टी सेल को बाइंड करने के लिए जो सीडी सेल यूज होगा क्लास वन एमएससी प्रोटीन में वो है सीडी एट. ठीक है, तो साइटोटॉक्सिक टी सेल को एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल के साथ में बाइंड करवा रहा है सीडी सेल, दैट इज अ सीडी एट. ठीक है, अब जब ये साइटोटॉक्सिक टी सेल एंटीजन के साथ में एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल के साथ में बाइंड कर लिया, तब क्या होता है कि एज यूजुअल जब एंटीजन और रिसेप्टर बाइंड किए तो ये जो तुम्हारा साइटोटॉक्सिक टी सेल है वो एक्टिवेट हो जाएगा. ठीक है, एक्टिवेट हो जाएगा और इसके अंदर जो ये केमिकल था परफोरिन वो रिलीज होना स्टार्ट हो जाएगा. ठीक है, रिलीज होगा तो परफोरिन नाम है ना इसका, परफोरिन, तो ये क्या करेगा? पोर बना देगा. ठीक है, ये रिलीज होके ये जो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल जो ये टारगेट सेल है ना, इस टारगेट सेल में पोर बनाना स्टार्ट कर देगा. जब ये पोर बनने लगेगा तो पोर बनेगा तो क्या होगा कि जो एक्स्ट्रा सेलुलर आयंस और फ्लूइड है, वाटर है, वो इस सेल के अंदर में इंटर करने लगेगा. ठीक है, जब ये सेल के अंदर में आयन और इंटर बहुत ज्यादा इंटर कर जाएगा किसी भी सेल के, तो क्या होगा, उस सेल बस्ट कर जाएगा. बस्ट कर जाएगा तो जैसे सेल बस्ट किया तो उसके साथ में जितने भी एंटीजन है वो सब डिस्ट्रॉय हो जाएंगे. इन दिस वे टी सेल लाइजेज द इन्फेक्टेड सेल. तो ये है तुम्हारा साइटोटॉक्सिक सेल. हमने बताया दो सेल बताया, हेल्पर सेल, हेल्पर सेल कैसे वर्क कर रहा है ये हमने बता दिया. दूसरा टाइप बताया टी सेल का, दैट इज द साइटोटॉक्सिक टी सेल. साइटोटॉक्सिक टी सेल कैसे वर्क कर रहा है ये हमने बता दिया. क्लियर हो गया ना? ठीक है, डायग्राम बना लिया, हो गया, ये डायग्राम बन गया सबका. ठीक है, आगे बढ़े, समझ में आ गया है ना? ठीक है, अब तीसरा सेल जो है वो है तुम्हारा सप्रेसर सेल. ठीक है, सप्रेसर सेल मतलब सप्रेस कर देता है. क्या करता है? इट शट डाउन द इम्यून रिस्पॉन्स. थर्ड टी सेल इज द सप्रेसर सेल. दिस सप्रेसर सेल शट डाउन द इम्यून रिस्पॉन्स. सही है, बस आप आ जाओ. एक सेल आता है तुम्हारा एनके सेल. एनके सेल पे कभी कभी शॉर्ट नोट्स आ सकता है या फिर ऑब्जेक्टिव. ठीक है, तो एनके सेल जो होता है तुम्हारा नॉन स्पेसिफिक सेल है. जैसे तुम्हारा न्यूट्रोफिल बेसोफिल हम लोग पढ़े चुके थे ना, उसी में एक सेल बचा था तुम्हारा एनके सेल. एनके सेल इज द नेचुरल किलर सेल एंड इट प्रोवाइड द इननेट इम्यूनिटी. ठीक है, इट प्रोवाइड द इननेट इम्यूनिटी. इट कंस्टिट्यूट द 5% ऑफ द ऑल सेल एंड दे आर
लार्ज सेल, दे आर लार्ज सेल, ठीक है, दे आर लार्ज सेल, दे डिस्ट्रॉय द वायरस इन्फेक्टेड, दे डिस्ट्रॉय द वायरस एंड द ट्यूमर सेल एंड दे आर नॉन स्पेसिफिक, सो डोंट रिक्वायर द एंटीजन स्टिमुलेशन एंड दे आर नॉट फैगोसिटिक बट मस्ट कॉन्टैक्ट टू द सेल इन ऑर्डर टू लाइक द सेल. सो ये है तुम्हारा नेचुरल किलर सेल के बारे में. ये चारों पांचों पॉइंट्स तुम्हारे ऑब्जेक्टिव में पूछे गए हैं, इसलिए हमने इसमें डाल दिया कि नेचुरल किलर सेल नॉन स्पेसिफिक सेल है, लार्ज सेल है, कंस्टिट्यूट करता है 5%, दे डिस्ट्रॉय द इन्फेक्टेड वायरस एंड द ट्यूमर सेल, दे आर नॉन स्पेसिफिक एंड नॉट फैगोसिटिक. ठीक है, हो गया. अब ओवरव्यू कर ले, ठीक है, समराइज कर लेते हैं. तो ह्यूमरल इम्यूनिटी इम्यून रिस्पॉन्स प्रोवाइड करा रहा है वाया द एंटीबॉडी. सेलुलर इम्यूनिटी प्रोवाइड द इम्यून रिस्पॉन्स वाया द टी सेल. ह्यूमरल इम्यूनिटी में क्या था, एक्स्ट्रा सेलुलर एंटीजन के अगेंस्ट में वर्क करता है ना ह्यूमरल इम्यूनिटी, और सेलुलर इम्यूनिटी किसके अगेंस्ट में वर्क करता है, इंटर सेलुलर एंटीजन के अगेंस्ट में, है ना. अब ह्यूमरल इम्यूनिटी में जो है क्या हो रहा था, एंटीजन डायरेक्ट कंबाइन कर रहा था बी सेल से, बी सेल एक्टिवेट हो रहा था और क्लोन्स बना रहा था, क्लोन्स ऑफ प्लाज्मा सेल बना रहा था, क्लोन ऑफ प्लाज्मा सेल से क्या बन रहा था तुम्हारा एंटीबॉडी, ठीक है, और ये डिस्ट्रॉय कर रहा था एक्स्ट्रासेलुलर पैथोजेंस को. अब आज उधर सेल मीडिएटेड में, सेल मीडिएटेड में क्या हो रहा था कि हमें टी सेल चाहिए होता है. टी सेल का एक प्रीरिक्विजिट क्या है कि वो उसी एंटीजन के को अटैक करेगा जो एमएससी के साथ में बाइंड किया हुआ रहेगा, ठीक है. तो पहले क्या होगा, अगर एंटीजन आता है तो मैक्रोफाज के अंदर जाएगा, पहला तो इंटरसेलुलर होना चाहिए इसलिए वो मैक्रोफाज के अंदर जाएगा. मैक्रोफाज जब एंटीजन को ले लेगा तो उस मैक्रोफाज को हम लोग बोलेंगे एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल. अब ये एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल क्या करेगा, वो टी सेल को मेनली, हमने बोला था कि ह्यूमरल इज द सेंट्रल हेल्पर सेल, इज द सेंट्रल हेल्पर टी सेल प्ले द सेंट्रल रोल इन द इम्यूनिटी, इसलिए हमने एग्जांपल यहाँ पे हेल्पर टी सेल का लिया है, ठीक है. तो यहाँ पे ये क्या करेगा, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल हेल्पर टी सेल के साथ में बाइंड करेगा और ये हेल्पर टी सेल क्या करेगा, स्टिमुलेट करता है बी सेल को और टी सेल को. बी सेल को एक्टिवेट करेगा तो ये हमारा एंटीबॉडी बनाएगा, और टी सेल को एक्टिवेट करेगा, साइटोटॉक्सिक टी सेल को एक्टिवेट करेगा तो ये क्या करेगा, तुम्हारा सेलुलर इम्यूनिटी को कराएगा, ठीक है. ये एक तरीका हुआ. दूसरा, अगर ये हेल्पर टी सेल की तरह से एक्ट कर रहा है तो, और अगर साइटोटॉक्सिक टी सेल पे अगर डायरेक्ट ही गया है तो, साइटोटॉक्सिक टी सेल पे गया है तो साइटोटॉक्सिक टी सेल क्या करता है, परफोरिन रिलीज कराएगा, परफोरिन रिलीज कराएगा और वो टारगेट सेल पे अटैक करेगा वो परफोरिन, और वहां पे पोर बनेगा, पोर बनने के बाद में उस टारगेट सेल का डिस्ट्रक्शन हो जाएगा. सो इन दिस वे सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी वर्क्स. तो ये कंप्लीट हो गया तुम्हारा ह्यूमरल इम्यूनिटी एंड द सेलुलर इम्यूनिटी.